तो क्या खान पान की वजह से भी खांसी होती है? कि हम बाज़ार का खाना खा रहे हैं, गरम गरम चीज़ें खा रहे हैं, उसके साथ हम आइसक्रीम भी रख लेते हैं, कोल्ड ड्रिंक भी रख लेते हैं। तो ये खान पान की जो विकृति है, ये इस रोग को पैदा करने का मुख्य कारण बन चुकी है। बच्चे जब खांसी करते हैं तो खांसते खांसते वॉमिटिंग कर देते हैं। बच्चा क्यों करता है खांसी में? क्योंकि खांसी कोई पेट की बीमारी तो नहीं है, ये तो लंग्स की बीमारी है। नमस्कार, D5 चैनल हिंदी देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज हमारे स्टूडियो में हैं आयुर्वेदिक डॉक्टर शिवराज जी। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद। डॉक्टर साहब, मौसम बदल रहा है, तो मौसम बदलते हुए कौन कौन से रोग ज़्यादातर देखे जा रहे हैं? देखिए, ऐसा कि हिंदुस्तान का जो नॉर्थ इंडिया है वही एक ऐसा एरिया है या प्रांत है या कि जिसके अंदर 6 ऋतुएं होती हैं जी। बस साउथ में जाएंगे तो वहाँ 6 ऋतुएं नहीं मिलेगी। यहाँ पर गर्मी, सर्दी और बरसात, ये तो 3 मुख्य ही, लेकिन इसके अलावा 3 ऋतुएं और भी हैं, जैसे शीशर है, बसंत है, ऐसे करके। और इसमें जो मुख्यतः जब भी ऋतु परिवर्तन होता है, ऋतु का बदलाव होता है, मौसम का बदलाव होता है, उसमें कुछ रोग जो है नए रोग पैदा होते हैं। आयुर्वेद ये कहता है कि उसकी रोकथाम पहले भी की जा सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप मौसम अगर गर्मी से सर्दी की तरफ जा रहा है या बरसात से सर्दी की तरफ जा रहा है, जैसे कि अब हो रहा है, तो इसमें मुख्यतः खांसी, जुकाम, ये व्याधि बच्चों को खास तौर पे ज़्यादा होती है और वृद्धजनों को भी ज़्यादा होती है। तो ये व्याधि हो ही ना, इसके लिए आयुर्वेद बहुत कुछ बतलाता है। अगर उसको फॉलो किया जाए तो ये व्याधि नहीं होगी जी। डॉक्टर साहब, खांसी होने का पता कैसे लगता है? पहले पता लगा सकते हैं कि खांसी होने वाली है? हाँ, देखिए, कुछ ऐसे लक्षण हैं, कुछ ऐसे साइन एंड सिम्टम हैं जिससे हम महसूस कर सकते हैं, या बच्चा भी हमें बता सकता है कि मम्मी आज ऐसे हो रहा है मुझे। जैसे कि गले में सुई सी चुभना जी, गले में खरखराट होना, तालू लिपलिपा हो जाना जी, और प्रतिशय या जुकाम, नाक बहना, ये कुछ ऐसे लक्षण हैं जो हमें इंडिकेट करते हैं कि इसके बाद जो है खांसी का उद्भव या स्टार्ट हो सकता है जी। मतलब खांसी के जो लक्षण हैं वो पहले दिखाई देने लगते हैं जी। डॉक्टर साहब, खांसी के लक्षण जब दिखने लगते हैं तो उसके बाद तुरंत क्या करना चाहिए? सबसे पहले ये है कि खांसी या ऋतु परिवर्तन के बाद ये रोग पैदा ही क्यों होते हैं, हमें इसका थोड़ा ज्ञान होना चाहिए जी। जब भी ऋतु परिवर्तन होता है तो हमारा शरीर नए मौसम को बर्दाश्त करने में या अडॉप्ट करने में कुछ समय लेता है जी। और जिनकी तो इम्यूनिटी बहुत अच्छी है वो तो अडॉप्ट कर जाते हैं इजीली जी। और जिनकी इम्यूनिटी या रोग प्रतिरोधात्मक शक्ति कम होती है उनको कोई ना कोई रोग ऋतु संबंधी हो जाता है, जैसे कि खांसी भी उनमें एक है जी। तो इसका यही इलाज है कि उस इम्यूनिटी को, उस ऋतु रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाया जाए जी। तो अगर ऐसा हम अपने खान पान में और परहेज में और दैनिक दिनचर्या में अगर हम कुछ परहेज रखेंगे तो ये रोग नहीं होगा, और अगर इम्यूनिटी डेवलपर अगर मेडिसिन या खान पान रखेंगे तो ये रोग नहीं होगा। डॉक्टर साहब, जब ये रोग हो जाता है, खांसी हो जाती है, जैसे ये रोग किन लोगों में ज़्यादा होता है? ये वो लोग जिनकी रोग प्रतिरोधात्मक शक्ति जो है या इसकी इम्यूनिटी जिनकी कम होती है, ये रोग ज़्यादा होगा, क्योंकि इसमें विशेष तौर पे बच्चे और बुज़ुर्ग लोग जो हैं वो ज़्यादा प्रभावित होते हैं। इसके लिए यही है कि उन बच्चों को उनके माँ बाप ध्यान रखें, उन पेरेंट्स को जो है, उन वृद्धजनों को उनके बच्चे ध्यान रखें, तो ये रोग कम होगा। इसके लिए कुछ मेडिसिन भी हैं आयुर्वेद में जो आपको बताई जाएंगी, कुछ खान पान भी ऐसे हैं, कुछ आहार विहार ऐसे हैं जिनको अगर आप अडॉप्ट करेंगे तो ये रोग नहीं होगा जी। डॉक्टर साहब, खांसी कितने प्रकार की होती है? देखिए, आयुर्वेद में खांसी को 5 प्रकार का कहा गया। आमतौर पे हम आम भाषा में कहते हैं कि सूखी खांसी, बलगमी खांसी, काली खांसी या टीबी की खांसी, ऐसे नाम दिए जाते हैं। लेकिन आयुर्वेद जो है वात पित्त कफ के अनुसार चलता है, तो इसके अंदर जो है 5 प्रकार की खांसी बताई गई है जी। उसमें आमतौर पे अगर इस मौसम में ज़्यादातर सूखी और बलगमी खांसी आती है तो उसको वायु रोग और हम कफ रोग मान के इस व्याधि का ट्रीटमेंट करते हैं। डॉक्टर साहब, क्या पॉल्यूशन भी इसकी एक वजह रह सकती है? पॉल्यूशन की वजह से ये रोग बढ़ता है? ये क्वेश्चन आपने बड़ा ज्वलंत प्रश्न पूछा है जी। और ये एक मुख्य कारण इस वक्त बन चुका है, जो हमने कभी आयुर्वेद में पढ़ा था कि हाँ, दूषित वायु का तो पढ़ा कि दूषित वायु भी प्रभावित करती है, लेकिन दूषित वायु क्या थी वो अब पता लगा है कि इस पॉल्यूशन की वजह से जो इस वक्त पराली जलाई जा रही है या इतना पॉल्यूशन या धुआं इकट्ठा हो रहा है, उसकी वजह से ये रोग जो है काफ़ी मात्रा में बढ़ चुका है जी। डॉक्टर साहब, भाग दौड़ की ज़िंदगी में लोग अपने खान पान का ध्यान नहीं रख पाते हैं, तो क्या खान पान की वजह से भी खांसी होती है? जी, अगर ऋतु परिवर्तन के साथ साथ अगर हम खान पान का परिवर्तन नहीं करेंगे तो ये रोग अवश्य ही होगा, सभी को होगा, बच्चों को खासतौर पे विशेष होगा, लेकिन सभी को हो सकता है। आमतौर पे हमारा आज का खान पान क्या हो गया है कि हम बाज़ार का खाना खा रहे हैं, गरम गरम चीज़ें खा रहे हैं, उसके साथ हम आइसक्रीम भी रख लेते हैं, कोल्ड ड्रिंक भी रख लेते हैं।
तो ये खान पान की जो विकृति है ये इस रोग को पैदा करने का मुख्य कारण बन चुकी है। जब तक हम खान पान ठीक नहीं करेंगे, अधिक गर्म अधिक ठंडा ये चीज़ें नहीं छोड़ेंगे तो ये रोग अक्सर घेर लेता है, क्योंकि ये इम्यूनिटी कम करने वाली चीज़ें हैं और इम्यूनिटी कम होगी तो रोग पैदा होगा। जब खांसी हो जाती है तो क्या क्या परहेज करना चाहिए? खांसी जब हो ही जाती है तो कुछ घरेलू उपचार हैं जी। और कुछ ऐसे नैसर्गिक उपचार हैं जिसमें कि जैसे स्टीम ले लेना, भाप ले लेना। बच्चे अगर नहीं ले सकते हैं तो उनके छाती पे तेल, सरसों का तेल और सेंधव नमक की को मिला के मालिश करके और एक गर्म कपड़ा रख देना छाती पे, तो वो म्यूकोपुलेंट का काम करता है कि वो कफ को पतला करता है। तो और अगर बड़े हैं तो उनको स्टीम लेना ज़रूरी है दिन में 3 बार, और गार्गल्स करना, नमक पानी के कुल्ले करना भी ज़रूरी है इससे। और खान पान में परहेज करते हुए अगर वो बाहर तेज़ी की स्कूटर ना चलाएं, ओस के वक्त बाहर ना निकलें, शाम को बाहर ना निकलें, अर्ली मॉर्निंग बाहर ना निकलें, तो उनको एक खांसी रोग से भी बचा जा सकता है या देर में पैदा होंगी उनको बचा जा सकता है। डॉक्टर साहब, कुछ ऐसे घरेलू उपाय हैं जिनको अपना करके खांसी से बचा जा सकता है? खांसी हो ही ना शुरू में, हम अगर ऐसा कुछ कर सकते हैं कि जिससे खांसी ना हो? देखिए, इसका है जब मौसम परिवर्तन होता है तो इम्यूनिटी की कमी आती है, हमारी प्रतिरोधात्मक शक्ति जो है लड़ने में सक्षम नहीं होती है। जिनकी तो होती है वो तो बच जाते हैं, जिनकी नहीं होती वो बीमार होते हैं। तो वो शक्ति बढ़ाने के लिए हमें उस वक्त क्या खान पान करना चाहिए, ये एक विशेष मुद्दा है। हम उस वक्त जैसे कि शाम के वक्त ख़ास तौर पे बहुत ठंडा, बहुत गर्म आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स का प्रयोग ना करें, धूल से बचें, स्कूटिंग से बचें, तेज़ यातायात ना करें, तो और ओस की वजह बाहर न फिरें, तो इनसे जो है ये रोग बचा जा सकता है। लेकिन घरेलू उपाय के लिए अगर हो भी जाए तो बच्चों के लिए खासतौर पर ये बताना चाहूँगा कि जो कि उनको नवंबर के महीने से शुरू कर देना चाहिए। वो ये है कि एक सिंपल एक अदरक का प्रयोग अगर वो करें, अदरक को कूट के उसका रस निकाल के और 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच ही शहद अगर बच्चे को रात को सोते समय दिया जाए तो उसको ये खांसी की समस्या, प्रतिया की समस्या नहीं होगी। इसके अलावा तुलसी का भी ऐसे कर सकते हैं कि तुलसी का पत्तों को कूट के आधा चम्मच उसका रस निकाल के और आधा चम्मच ही शहद मिलाकर उसको चिटाया जाए बच्चे को, तो ये रोग नहीं होगा उसको, ना उसको प्रतिशय होगा, ना जुकाम होगा, ना खांसी होगी। जी। इसके अलावा अगर हो ही जाती है ये तो चलता रहेगा, ये तो देना ही पड़ेगा फिर भी। उसके अलावा अगर आयुर्वेद में ऐसा उपचार है कि हमारे यहाँ एक भस्म होती है जिसे हम सुहागी की खील कहते हैं, आम हर परिवार में इसको जानते हैं बुजुर्ग लोग। तो सुहागी की खील या टंकन भस्म इसे हम बोलते हैं। ऐसे एक फिटकड़ी की भस्म होती है और ऐसे गुदंती पत्थर की भस्म होती है। अगर इन तीनों को एक रत्ती मिला के इन दोनों ही उपायों में जो पहले बताए हैं, अदरक का रस या तुलसी के पत्ते का रस शहद में मिला के छिटाया जाए तो जो खांसी हो चुकी है ना वो अभी 2-3 दिन में ठीक हो जाती है और साइड इफेक्ट भी नहीं होते हैं। जी। डॉक्टर साहब, सतोपलादी का भी प्रयोग करना चाहिए, कई लोग बोलते हैं। जी, सतोपलादी एक बड़ा सिंपल सा है जो हर आदमी घर में भी बना सकता है। इसमें सिर्फ 6 चीज़ें होती हैं। इसका रेगुलर प्रयोग करने से बच्चे को खांसी नहीं होगी, बच्चे को बुखार भी नहीं होगा और इसकी मात्रा भी बड़ी आसान है कि 1 ग्राम की मात्रा शहद में मिला के छिटा दो तो काफ़ी हो जाएगा। हाँ, अगर सूखी खांसी है तब इसके साथ आपको 2-4 बूंदें देसी घी की मिलानी पड़ेंगी। अगर बलगमी खांसी है तो शहद और अदरक का रस और सतोपलादी का चूर्ण काम करेगा पूरा। जी। डॉक्टर साहब, एलोपैथिक दवाई जो दी जाती है बच्चों को कई बार कि भाई इससे जल्दी रिलीफ हो जाता है, तो क्या वो एलोपैथिक दवाइयाँ सेफ हैं? ऐसा है कि एलोपैथिक दवाई इमरजेंसी में तो क्योर करती है, या यूँ कहिए कि एकदम जो बच्चे बड़े पैनिक हो जाते हैं या पेरेंट्स भी पैनिक हो जाते हैं, उनको सूझता ही नहीं भी क्या करें, तो वो एकदम एलोपैथी की तरफ दौड़ते हैं। ठीक है, वो उनको एकदम 2 दिन में 3 दिन में ऐसा लगेगा कि बच्चा बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसका नुकसान ये है जी, एक तो ड्रोजीनेस आती है, बच्चा कई दिन तक जो है ना लर्न कर सकता है, ना सीख सकता है, ना ठीक से बिहेव करता है। दूसरा, उसको वो इम्यूनिटी पैदा ही नहीं होगी कि उसको नेक्स्ट सीजन में या नेक्स्ट रोग के लिए उसके अंदर शक्ति पैदा हो जाए कि वो रोग से लड़ सके। तो इन चीज़ों से रोग प्रतिरोधात्मक शक्ति, इम्यूनिटी कम तो होती है, कम हो जाती है और अब पेशेंट बार बार उस डिजीज की जो है प्रभावित होता है। डॉक्टर साहब, ऐसी कौन सी मेडिसिन है जिसका प्रयोग आसानी से किया जा सकता है आयुर्वेद में? खांसी के लिए अगर आप इम्यूनिटी बनाएंगे तो खांसी नहीं होगी, जैसे पहले बताया जा चुका है। इसके लिए जो है च्यवनप्राश है, जैसे बना बनाया बाज़ारों में मिलता है, अच्छी कंपनियों का मिलता है। चित्रक की नाम की एक मेडिसिन है, वो भी एक चटनी टाइप है, वो भी बच्चों को, बड़ों को दी जा सकती है। उससे प्रतिशय खांसी, बुखार, जुकाम, खांसी नहीं होगा। ऐसे ही कुछ और मेडिसिन भी है, जैसे एलादी वटी है, उसको चूसते रहेंगे तो आपको खांसी जुकाम नहीं होगा जी। तो ऐसे 2-4 ऐसी मेडिसिन, जैसे सतोपलादी बताया आपको, जैसे कि आपको च्यवनप्राश बताया, चित्रक की बताया, ऐसे एलादी वटी बताया, खदरादी वटी हैं। तो ये ऐसी मेडिसिन जो बने बने बाज़ारों में मिलती है और उनको इजीली प्रयोग करते हैं, तो इनका प्रयोग जरूर करना चाहिए जब भी आपको ऐसा अटैक लगे कि मुझे ऐसा लगे कि खांसी हो रही है। तो ये सेम मेडिसिन है, साइड इफेक्ट नहीं है, किसी भी तरह से आपको नुकसान नहीं करेंगे, फ़ायदा ही करेंगी।
डॉक्टर साहब, अक्सर ऐसा होता है कि बच्चे जब खांसी करते हैं तो खांसते खांसते वॉमिटिंग कर देते हैं और वॉमिटिंग उनको बहुत ज़्यादा होने लगती है। तो जब ऐसा हो जाए तो क्या करना चाहिए? देखिए, पहले तो ये समझना चाहिए कि वॉमिटिंग बच्चा क्यों करता है खांसी में, कि खांसी कोई पेट की बीमारी तो नहीं है, ये तो लंग्स की बीमारी है। लंग्स में खांसी उल्टी होना नहीं होता, पेट की बीमारी में उल्टी संभव है। पर क्या होता है कि बच्चे इतनी उनकी जो श्वसन संस्थान की शक्ति है वो इतनी कमज़ोर होती है, फेफड़ों की शक्ति इतनी कम होती है कि वो उस बलगम को जो बन रही है उसको बाहर नहीं फेंक पाते और वो उसको इनगल्फ कर जाते हैं, यानी कि पी जाते हैं, यानी कि फिर उनके पेट में चली जाती है वो। और उस बलगम को पेट जो अब्जॉर्ब नहीं करता और पेट ये कहता है कि ये क्या फॉरेन बॉडी मेरे पास आ गई है, तो उसको एक्सपेल आउट करने की कोशिश करता है पेट। तो वो बलगम जो है वो उल्टी के रूप में ही बच्चे को निकलती है और ये एक फिजियोलॉजी का सेंस में घबराने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, अगर बच्चे को साथ में टॉन्सिल भी हैं तो उससे भी ऐसे होता है, टॉन्सिल का जो भी सिक्रेशन है वो पेट में जाएगा और पेट उसको बाहर निकालने की कोशिश करेगा और वो बलगम के रूप में ना, वो एक उल्टी के रूप में बाहर आएगी। डॉक्टर साहब, जब टॉन्सिल्स हो जाते हैं तब क्या करना चाहिए? देखिए, टॉन्सिल बच्चों को अक्सर हो जाते हैं जी। और टॉन्सिल के हमारे एक दो बॉडी गार्ड हैं जो हमारे गले के दोनों तरफ लगे हुए हैं और ये उस बैक्टीरिया को या वायरस को अंदर जाने से रोकते हैं, उसके साथ फाइट करते हैं कि ये बैक्टीरिया हमारे अंदर न जाए, हमें रोग युक्त ना करे बल्कि रोग रहित रखे। जब वो लड़ते हैं उसके साथ तो उनकी बॉडी फूल जाती है और वो बड़े हो जाते हैं, उसको टॉन्सिलाइटिस कहते हैं। वो रेड भी हो जाते हैं जब ज़्यादा थक जाते हैं, वो उनमें पस भी पड़ जाती है जब वो लड़ते लड़ते थक जाते हैं। तो इसके लिए ये है कि बच्चों के लिए एक तो ये जो सितोपरादी बताया आपको, जो मेडिसिन बताई, ये प्रयोग जरूरी करना है। बच्चे की छाती पे जो है सरसों का तेल और सेंधा नमक की जो मालिश करनी है और गर्म कपड़ा रखना है और गले पे बच्चों की गर्म घी की मसाज करनी है ऐसे कर करके, जिससे उसको टॉन्सिल को रिलीफ मिलेगा और बच्चा बड़ी जल्दी टॉन्सिल से रहित हो जाएगा। और अदरक शहद का प्रयोग तो जरूरी है ही। जी, डॉक्टर साहब ने हमें बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताई। हमें बताया कि खांसी होने से पहले ही हम अगर सीज़न के फल सब्जियां काम में लें, साथ ही साथ हम ऐसी आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी काम में ले सकते हैं जिससे कि खांसी हो ही ना। सीज़न शुरू होने से पहले ही कुछ चीज़ें जैसे कि अदरक है, शहद है, इनका प्रयोग करना शुरू कर दें तो खांसी होगी ही नहीं। डॉक्टर साहब, आप यहाँ आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।